Because I Could Not Stop for Death by Emily Dickinson. He kindly stopped for me. The carriage held but just ourselves. And immortality. क्योंकि मैं मौत के लिए नहीं ठहर सकती, क्योंकि मैं मौत के लिए नहीं ठहर सकती, इसलिए वो मेहरबानी फरमाकर मेरे लिए रुक गई। इसने मुझे अपनी बग्गी पर दुल्हन की तरह बिठाया। हमारे साथ लाफानियत भी बैठी थी। We slowly drove. He knew no haste. And I had put away my labor and my leisure too, for his civility. मौत हमें लेकर रफ्ता रफ्ता चली। इसे कोई जल्दी नहीं थी और मुझे भी। मैंने अपने सारे काम और फुर्सत इसकी मेज़बानी के लिए छोड़ दिए थे। We passed the school, where children strove. At recess, in the ring. We passed the fields of gazing grain. We passed the setting sun. चलते चलते हम एक स्कूल के पास से गुजरे जहाँ बच्चे ब्रेक टाइम दायरे में खेल रहे थे। हम एक खेत के पास से गुजरे जिसके होशे हमें हैरानी से तक रहे थे। चलते चलते हम डूबते सूरज के पास से गुजरे। Or rather, he passed us. The dews drew quivering and chill. For only gossamer, my gown, my tippet, only tulle. इतने में शाम हो गई और शबनम के कतरे मेरे वजूद को ठंडा करने लगे। मैंने सिर्फ शब बिस्तरी वाला बारीक लिबास पहना था जो मुझे हरारत नहीं दे सकता था। We paused before a house that seemed a swelling of the ground. The roof was scarcely visible. The cornice, in the ground. हम एक घर के पास से गुजरे जो कब्र की तरह ज़मीन से ऊपर उठ रहा था। इसकी छत पर मुश्किल नज़र आ रही थी और इसका तख्ता ज़मीन में धंस रहा था। Since then 'tis centuries, and yet feels shorter than the day. I first surmised the horses' heads were toward eternity. तब से अब सदियां बीत गईं, लेकिन ऐसा लगता है अभी एक दिन भी पूरा नहीं हुआ। बस मुझे इतना याद है कि जब हम चले थे, घोड़ों का रुख अब्दियत की तरफ था।